हेलो गाइस, स्वागत है आपका मिनी गोट फार्मिंग। हम बकरियों के लिए शेड तैयार करने वाले हैं। हम आ जाते हैं दुकान पे और दीदी यहाँ पे बातें कर रही थी और भैया फ़ोन चलाने में व्यस्त थे। दुकान पे आने के बाद फिर हम यहाँ से चादर ले लेते हैं। फिर टेम्पो वाले भैया लेके आ जाते हैं सभी चादरों को घर पर। और भैया सारे चादर को धीरे धीरे उतारने लग जाते हैं और लग जाते हैं मजदूरी पर। और इन सब को उतारने में हमें बहुत मेहनत लगी थी और भैया वह काफ़ी हंस रहे थे और बोल रहे थे 4 बकरियों के लिए इतना कौन करता है। फिर मैंने भैया को बोला अभी मैं और बकरियां लेके आऊँगा, इसलिए कर रहा हूँ। फिर सारा सामान उतारने के बाद में बकरियां काफ़ी खुश लग रही थी। तो दोस्तों, मिलते हैं अगले व्लॉग में। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना।